हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo X100 एंड्रॉइड मोबाइल फोन में आप अपने मोबाइल फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले तो आप अपने मोबाइल फोन को रीस्टार्ट कर लीजिए। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से थोड़ी देर तक दबा के रखना है। आपका एक पेज ओपन होगा ये वाला, ठीक है। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ही होता है, हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब यहाँ पर अगला काम करना क्या है, आप अपने मोबाइल फोन का जो स्टेटस बार होता है ना, इसे आप ओपन कर लीजिए, ठीक है। देखिए, अगर आपका मोबाइल फोन जो है ना साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है, तो फोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। और अगर आपका मोबाइल फोन का ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना, तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो ब्लूटूथ को आपको जो है ना बंद करके रखना है। और अगर आपके मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है, तो एयरप्लेन मोड को भी बंद करके रखना है, ठीक है। और ये जो आपका जो डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग होती है ना, डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग अगर चालू है, तो इसे भी आपको बंद करके रखनी है। ये जो मैंने आपको स्टेटस बार में जो 3-4 सेटिंग बताई ना, इन तीनों सेटिंग को आपको बंद रखना है। इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रह जाती है ना, तो हमारे फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो इन तीनों सेटिंग को आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है, ठीक है। अब देखिए, अगला काम आपको करना क्या है, आपको जो अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए। इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ठीक है। अब देखिए, अगला काम करना क्या है, आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण भी साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो ध्यान रखिएगा, मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। ज्यादा ताकत, दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं और फोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो ध्यान रखिएगा, हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अगला काम करना है क्या है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको मोबाइल फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये रीसेट ऑप्शन होगा, इस रीसेट ऑप्शन पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लेकर आएगा। रीसेट ऑप्शन की सेटिंग टैप करनी है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहां पर आपको चले जाना, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसके कारण आपके स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं, मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है।